में बिना जीत और हार के युद्ध समाप्त हुआ। अब देखिए चित्र कि हल्दी घाटी का विषम युद्ध कहने भर को सुल्तानी था, लेकिन परोक्ष में मान और राणा की द्वंद्व कहानी था। सुल्तनत मुगलिया शान मान, राणा था माटी स्वाभिमान। दासत्व उफनता दिखा उधर, था इधर खड़ा अस्तित्व आन। आमेर लहू धूमिल था पर, आज जो जयपुर है पहले आमेर हुआ करता था। उसी पीढ़ी में कछवार वंश की उसी पीढ़ी में फिर जब 1700 के आसपास 1750 के आसपास राजा जय सिंह हुए तो उन्होंने जयपुर बसाया था। उसके पहले आमेर था। आमेर लहू धूमिल था पर, मेवाड़ रक्त में लाली थी। उत्साह श्वास भरने आई, उसमें भैरव संग काली थी। बढ़ रहे मुगलिया कदमों को, भाला के नोकों रोका था। राणा मिट्टी अभिषेक यज्ञ में खुद को खुद ही झोंका था। अपनी अस्मिता सुरक्षा में भिड़ गई गरुड़ से गौरैया। अपनी अस्मिता सुरक्षा में भिड़ गई गरुड़ से गौरैया। जैसे भिड़ गया जटायु था, लख शोकमयी सीता मैया। खमनौर बलीचा का दर्रा, खमनौर और बलीचा दो गांव है, उसी के बीच में ये युद्ध हुआ था। खमनौर बलीचा का दर्रा, सकरा पथरीला खतरनाक। चित्तौड़ दुर्ग का नाका था, उस पर भीलों की रही धाक। जब थी दर्रे बिच मुगल सैन्य, भट भीलों ने हल्ला बोला। सम्मुख सरदारों ने हर हर जयनाद सहित मोर्चा खोला। खम ठोक राजपूती टूटी, खम ठोक राजपूती टूटी। अपना सारा साहस समेत मेवाड़ बाकुरों ने रखा, मुगलों को घाटी में चपेट। थी उधर अपारवनी ताकत, युद्धास्त्र शस्त्र भंडार सबल। पर वस्त्र शस्त्र के साथ इधर, हर हर बम बम ब्रह्मास्त्र प्रबल। थी मुगल कटक साधन प्रपन्न, पर राणा युद्ध बवाली था। मानो अरिसम्मुख मुंडमाल, पहने रुद्रांश कपाली था। सतयुग के देवासुर द्वापर के कुरुक्षेत्र सा युद्ध हुआ। जब पड़ा भील भट से पाला, तब जैसे जयी निरुद्ध हुआ। था 20-80 सेनानुपात, था 20-80 सेनानुपात। फिर भी भीलों की तीरों ने दंभी का दंभ उतार दिया। उत्सर्ग सनी शमशीरों ने, सुभटों ने ऐसा युद्ध किया। घनवंबर जय जय बोल उठा। भीलों के सिर भैरवी चढ़ी, विकराल काल मुंह खोल उठा। उन दो प्रहरों के समर बीच, अद्भुत सैनिक सत्कार हुआ। विदलित हो गई मुगल सेना, भू पर दोनों का रक्त छुआ। भीलों का नायक अद्भुत था, वैसा ही सैनिक संचालन। बढ़ छेदा छाती दुश्मन की, अपनी माटी के प्रतिपालन। पुंजा ने लोहू सान दिया, पुंजा भील, पुंजा ने लोहू सान दिया। अपना खुद अपनी माटी में
वे कोल भी लयति पूज हुए जीवन अर्पण परिपाटी में। हाकिम खासूरी ने अपने, हाकिम खासूरी ने अपने दोनों हाथों ले चंद्रहास। खेली जी भर खूनी होली काटे माँ के पर तंत्र पास। भयभीत भगे रण छोड़ यवन, भयभीत भगे रण छोड़ यवन। जय कीन वची लवले सुवास। पग पग पुरजोर दिखा सूरी विकराल बढ़ी रिपु रक्त प्यास। हाकिम के सिर चंडिका चढ़ी वो आतिश बम्बन फूटा था। उस दिन मुगलों के पौरुष को उसने जी भर कर लूटा था। राणा का साहस शौर्य देख फन शेष नाग का डोला था। घाटी का कण कण अनुनादित जय एक लिंग की बोला था। तुलजा का ध्यान किए राणा तलवार संभाल बढ़ाया गे। रुंडों से मुंडो अलग होकर जब नचे लगा अंतक जागे। मच गई युद्ध में त्राहि त्राहि मेवाड़ी सिंह कराल हुआ। अरियनी बटेर हुई छिन छिन राणा गगनाभ मराल हुआ। हन हन हाहाकारी रण में करवाल कोटि हुंकार उठी। कुछ कह नहीं ना उठा बाजी भीतर दुर्गा हुंकार उठी। एक समय आया था कि जब घोड़े ने हिनहिनाना शुरू कर दिया इनकी बहुत बड़ी और राणा ने घोड़े की रास छोड़ दी। राणा प्रताप की कहानी। और घोड़ा अपने मन की यात्रा करता हुआ और मान सिंह के पास पहुंच जाता है। हन हन हाहाकारी रण में करवाल कोटि हुंकार उठी। कुछ कह ही नहीं ना उठा बाजी भीतर दुर्गा हुंकार उठी। राणा पर खून सवार हुआ, राणा पर खून सवार हुआ। जब महारुद्र क्रोधित था खमनौर युद्ध में यवनों के सिर पर उस दिन कागा बैठा। चेतक के तापों की टप टप सुन भागा आसफ खारण तज। प्राकृत शंका ने आघेरा ढीली पड़ गई देह की कर। आसफ भागा तो दास मुगलिया कांचत चित्र उभर आया। राणा की आंखों में सहसा पौथी भर खून उतर आया। कुछ सोच रास ढीली कर दी, कुछ सोच रास ढीली कर दी। हयग्रीव उड़ा नभ के पथ पर, कुछ सोच रास ढीली कर दी। हयग्रीव उड़ा नभ के पथ पर, चटचंद समय में जा धमका। था मान जहां हाथी रथ पर, रथ धेर खड़े शैतानों को बैतरणी के उस पार किया। सोणित की असी कुछ तुष्ट हुई, अरे यवनों का उद्धार किया। तक्षण है ने विद्युत गति से बैरी रथ का चक्कर काटा। फिर जाने किस क्षण ऊर्ध हुआ, धरती छोड़ा अंबर चाटा। चेतक उछला गज मस्तक तक, चेतक उछला गज मस्तक तक। आमेर चंद्रमा ग्रसने को, भाला भी लपका समुत साह। अन्यायी का बल कसने को, जैसे फणी सुपर बैनते। जैसे फण बनते माने गरु, जैसे फणी सुपर वैनते।
राणा बैरी पर टूट पड़ा, पिलवान संभल पाता जब तक, अरि सिर पर पविसा फूट पड़ा। बिखरा मदमस्त महाकुंजर, जैसे मरोड़ता कमल नाग। जैसे पगलान हाथी कमल उखाड़ा तलाय में घुस गया, कमल मुरे डालत है। बिखरा मदमस्त महाकुंजर, जैसे मरोड़ता कमल नाल, दलमल ने लगा क्रुद्ध राणा, भाले ने छेदाया सुरभाल। राणा भी प्यासा भाला भी तक, राणा भी प्यासा भाला भी तक्षण विश्वासी बार किया। लेकिन वैसे था बलीमान, यम ने न हव्य स्वीकार किया। बाजी का खुराघात खाकर चिघाड़ भगा विद का हाथी। गजकंठ बंधी असी से सहसा, विकलांग हुआ राणा साथी। पैरों से चोटिल था फिर भी, स्वामी को ले भागा सरपट। सांसों में अंतिम दम भर कर, भानाले को फांद गया झटपट। उस पार गिरा फिर नहीं उठा, सैनों से राजा ज्ञा मांगी। साथी के अंत्य विदाई क्षण, राणा नयनों सरयू जागी। राणा नयनों सरयू जागी, बहुत सुंदर। गंगा नदी पौराणिक कथानक है कि भगवान विष्णु के पदनख से निकली है, और सरयू नयनों से उनके नेत्र से निकली है। सरयू नेत्रजा कहलाती है, इसलिए हमने सरयू का प्रयोग किया है कि उस पार गिरा फिर नहीं उठा, सैनों से राजा ज्ञा मांगी। साथी के अंत्य विदाई क्षण, राणा नयनों सरयू जागी। गोदी में सिर रख कर जिस क्षण, चेतक चिर निद्रा सोया था। राणा ने अपने आंसू से चेतक का मस्तक धोया था। निर्दयी काल के हाथों में जिस दिन रण साथी खोया था, कहते हैं सिंधु वेदना में पूरे दिन राणा रोया। अब मैं चेतक का वर्णन करना चाहता हूं। चेतक कहीं भी एक तिली मात्र भी राणा जी से कम नहीं था। राणा जी के रूप में प्रतिष्ठित हुए जनमानस में, तो चेतक के कारण और भाले के कारण, ऐसा मेरा मानना है। चेतक केवल घोड़ा भर था, कहने में कमतर लगता है। चेतक केवल घोड़ा भर था, कहने में कमतर लगता है। वह पूर्ण प्रशिक्षित सेनानी से भी कुछ बढ़कर लगता है। वह वैमानिक कौशल वाला, संपन्न दृष्टि रणठानी था। उत्कृष्ट सुदीक्ष दिशा ज्ञानी, समरांगण का सैलानी था। उसमें सुस्फूर्ति चपल थिरकन, उसके पैरों में पांखें थीं। रण कौशलता यति गति कहती, उसके पीछे भी आंखें थीं। भाले में भरी अमोघी थी, हय प्रलयंकरी बलाहक था। राणा के युद्ध मनोरथ का चेतक प्रबुद्ध संवाहक था। स्वामी के नैन इशारे लख, पल में होता नभ संवादी। उच्च श्रवा से सद्गुण थे, चेतक था जय का अनुनादी। वह नहीं पालतू चौपाया, वह नहीं पालतू चौपाया। रथ के संग प्रवर प्रवेता था,
खुद जन्मभूमि रक्षार्थ युद्ध में दान हुआ नचिकेता। हाँ, क्या बात, दान करना चाहिए। बिन राणा के चेतक वचेत, बिन चेतक राणा आधा था। चेतक भाला संकुल प्रताप, ऐसा विधि बंधन बांधा था। बाजी में थी मारुत उड़ान, भाले में थी रण रंग शान। इनसे कपता थर थर अरिदल, इनके प्रताप राणा महान। चेतक चैतन्य सिपाही था, भरपूर भरा युद्धानुमान। उस पर सूरज बंसी राणा, लगता था वृषकायन सुमान। उस पर सूरज बंसी राणा, लगता था वृषकायन सुमान। उस पर सूरज बंसी राणा, लगता था वृषकायन सुमान। इन शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को कविता लंबी है, एक अंश मैंने पढ़ दिया। बहुत बढ़िया। वही ये